आज लंच की थाली जो मैंने बना कर के तैयार की है ना, तो इसे अगर आप बनाओ ना तो आपको मज़ा ना आए तब कहना। तो मैंने आज सिंपल से कद्दू चने दाल बनाए थे, साथ में चावल थे, साथ में कच्ची केरी और पुदीना की चटनी थी और यहाँ पर मैंने हरे मिर्च और साथ में ज़ीरा के आलू की भुजिया थी। और ये खाना ना एक बार आप खा लो, इतना मज़ा आता है ना, इसके आगे तो नॉनवेज वगैरह भी फ़ेल है। तो यहाँ पर मैंने ना अपने लिए चावल निकाल लिए थे, आलू की भुजिया निकाल ली थी, दाल कद्दू निकाल लिया था, साथ में यहाँ पर मैंने ऊपर से कद्दू के दाल में यहाँ घी डाला था और थोड़े से चावल में डाले थे। मुझे ना ऊपर से घी लेकर के खाना बहुत ही पसंद है। यहाँ पर मैंने पापड़ी फ्राई किया था और पुदीना की चटनी और साथ में कच्ची केरी का तो स्वाद ही मज़ा आ गया। तो जल्दी-जल्दी बना